लखनऊ से गोरखपुर जा रही ट्रेन में एक आदमी टिकट न दिखाने के चक्कर में बाथरूम में घुस गया। दरअसल रात के समय में एक आदमी स्लीपर की S4 कोच में बिना टिकट घुस गया था। इनको लगा कि रात का मामला है, निपट जाएगा, लेकिन जब टीटी रात में टिकट चेकिंग के लिए आया तो जैसे ही ये बाथरूम में घुस रहे थे तो एक आदमी ने टीटी के कान भर दी। और जब ये भाई साहब आधे घंटे बाद बाथरूम से निकले तो टीटी ने इन्हें दबोच लिया और जुर्माना न भरने पर अगले स्टेशन पर उतार के RPF के हवाले कर दिया। टीटी ने ये सही कदम उठाया था। कमेंट में यस या नो